नमस्कार। अदरक खांसी, गले की खराश, बदहजमी एवं खून को पतला करने जैसे अनेक गुणों से युक्त है और शहद भी गुणकारी होने के साथ साथ पौष्टिक भी है। इसी कारण आज अदरक और शहद का एक उपयोगी मिश्रण बनाना बता रहे हैं। अदरक को धोकर छिलका निकालकर कद्दूकस किया हुआ 1 कटोरी अदरक और आधा कटोरी शहद, इस मिश्रण को बनाने के लिए कढ़ाई को हल्का गरम करेंगे। और इसमें कद्दूकस की हुई अदरक डालकर भूनेंगे। इस तरह से अगर अदरक में रस ना हो तो थोड़ा पानी डालकर अच्छी तरह से चलाएं, क्योंकि अदरक बर्तन के पेंदे में जल्दी लग जाती है। ध्यान रहे अदरक जले नहीं, इसलिए लगातार चलाते रहें। जब अदरक अच्छी तरह पक जाए और थोड़ी सूख जाए तो स्टोव बंद करके ठंडा होने दें। कोई भी व्यंजन पहली बार बनाते समय कम मात्रा में बनाएं। यह मिश्रण काफ़ी दिन तक खराब नहीं होता है। ठंडा होने पर इसे कांच के बर्तन में रखें। और ऊपर से शहद डालेंगे और इसे चम्मच से अच्छी तरह मिलाएं। इसके बाद इसे शीशे के जार में रख दें। 1 दिन रखा रहने दें। शहद अदरक का पानी खींच लेती है, इस कारण मिश्रण पतला हो जाएगा। अब इसे उपयोग में ला सकते हैं। सुबह खाली पेट या खाने के पहले या बाद में, यानी कभी भी दिन में 2-3 बार आधा चम्मच की मात्रा में खा सकते हैं। इसे सभी खा सकते हैं। इसे एक बार अवश्य बनाकर खाकर देखें। और इसके फायदे को जानें। यह खाने में स्वादिष्ट लगेगा। धन्यवाद। नमस्कार।